बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम सामीन, ख़वातीन व हज़रात। आज मैं आप दोस्तों के लिए एक ऐसा प्यारा सा नुस्ख़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसकी अक्सर देहात में बहुत ज़रूरत होती है। तो मेरे दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज का ये नुस्ख़ा आपको बहुत पसंद आएगा। तो मेरे दोस्तों, ये नुस्ख़ा है क्या, इसका फ़ायदा क्या है, आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है। मेरे दोस्तों, इस नुस्खे का फ़ायदा है, इस नुस्खे में जो इलाज किया जाएगा वो है बौला कुत्ता काटने का इलाज, यानी जिसको पागल कुत्ते ने काट लिया हो। अगर आप देहात में हैं, जंगल में हैं, कि ऐसी जगह पर हैं कि आपको वैक्सीन की वहाँ तक आप पहुँच नहीं सकते, आपके हॉस्पिटल जो है वो करीब नहीं है, आपको वैक्सीन नहीं मिल रही, तो मेरे दोस्तों, आप ये बहुत ही आसान सा नुस्ख़ा है, इसको फ़ौरी इस्तेमाल कर लें। तो मेरे दोस्तों, आपने इस नुस्खे को बनाना कैसे है, इस्तेमाल कैसे करना है, मैं आपको इस वीडियो में मुकम्मल बतलाऊँगा। तो मोहतरम सामीन, ख़वातीन व हज़रात, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो बराए मेहरबानी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन जो है वो भी प्रेस कर दें, ताकि आपको बर वक़्त मिलती रहें जड़ी बूटियों पर मुश्तमिल, अद्वियात पर मुश्तमिल, सब्ज़ियों पर मुश्तमिल, फलों पर मुश्तमिल और कुछ ऐसे अज्जा जिसके नाम अक्सर आप सुनते होंगे, उनसे इलाज कैसे किया जाता है, उनके फ़वाइद क्या हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये आपको मालूमात मिलती रहे तो मेरे दोस्तों, आप देखते रहिएगा चैनल हकीम सुंदरवी को। मेरे भाइयों, ये चैनल आपकी अरसा दराज से खिदमत कर रहा है, सैकड़ों वीडियोज़ इस चैनल में मौजूद हैं। अगर आपको किसी भी मौजू पर, किसी भी मर्ज़ पर आपको नुस्ख़ा दरकार है तो आप इस चैनल हकीम सुंदरवी का विज़िट कीजिए। तो मेरे दोस्तों, अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आए तो आपने इसको लाइक करना है, शेयर करना है, फॉरवर्ड करना है, दोस्तों को बताना है कि आपने इस वीडियो में जो हम नुस्ख़ा बयान कर रहे हैं। तो मेरे दोस्तों, आपने इस नुस्खे को जो तैयार करना है, इसमें आपने अज्जाए तरकीबी क्या लेनी है। आप अपने करीबी पंसारी की दुकान पर चले जाएं, वहाँ पर आपको सिर्फ़ एक चीज़ ख़रीदनी है, दूसरी चीज़ शायद आपके किचन में ही मिल जाए, अगर ना मिले तो आप बाज़ार से ख़रीद सकती हैं। तो मेरे दोस्तों, आपने पंसारी की दुकान से जिस दोस्त को बौला कुत्ता काट चुका है या पागल कुत्ते ने काट लिया है, तो आपने उसका इलाज कैसे करना है। तो मेरे दोस्तों, आपने ये देखिएगा, ये तकरीबन 50-60 ग्राम है। इसका नाम है बेर बूटी, लेकिन आपको दरकार कितनी है, सिर्फ़ 1 या 2 पीस। आप 1 पीस ले लें, 2 पीस ले लें, 3 पीस ले लें, लेकिन आपने खिलाना जो है 1 दाना है। इसमें तो तकरीबन सैकड़ों हैं। तो मेरे दोस्तों, आपने एक तो पुराना गुड़ लेना है। पुराना गुड़ 3 साल 4 साल पुराना गुड़ आपको बाज़ार में से मिल जाएगा, थोड़ा सा आपने लेना है। तो आपने एक जो है बेर बूटी का दाना, एक कीड़ा जो है बेर बूटी का, उसको गुड़ के अंदर लपेट कर गुड़ के अंदर
थोड़ा सा गुड़ कूट लें, वो नरम हो जाएगा। जब वो नरम हो जाए तो उसके अंदर बेर बूटी का एक कीड़ा, एक दाना जो है वो उसके अंदर मिक्स करके उसकी गोली बना लें। तो मेरे दोस्तों, आपकी कुत्ते काटे का इलाज तैयार हो गया है। तो अब आपने करना क्या है? तो मेरे दोस्तों, आप देखते रहिएगा चैनल हकीम सुंदरवी को। मेरे भाइयों, मेरी उन दोस्तों से गुजारिश है, अपील है, जो हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को हर वीडियो को देख रहे हैं और जो नए हैं उनसे भी गुजारिश है कि हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। मेरे दोस्तों, अगर आपका मरीज़ जैसी भी वो हरकतें कर रहा है, उसको पागलपन का दौरा पड़ने ही शुरू क्यों नहीं हो गए, तो आपने बेर बूटी का एक कीड़ा, एक दाना, एक पीस, उसको पुराने गुड़ जो 3 या 4 साल पुराना हो, आपको बड़े स्टोरों से, किराना की दुकान से मिल जाएगा। तो मेरे दोस्तों, हो सकता है कि आपके घर में ही हो। आपने उसकी गोली बनानी है। एक कीड़ा जो बेर बूटी का हो, उसको थोड़े से गुड़ के अंदर मिक्स करके गोली बना लेनी है। आपने उस मरीज़ जिसको कुत्ते ने काट लिया है या किसी भी हल्के जानवर ने काट लिया है, पागल बिल्ली ने काट लिया है या जंगली किसी जानवर ने काट लिया है, तो मेरे दोस्तों, आपने यही इलाज करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आपने इसको लाइक करना है, शेयर करना है, फॉरवर्ड करना है, दोस्तों को बताना है। ख़ास करके जो जंगलों में, बस्तियों में रहते हैं, देहात में रहते हैं, जहाँ पर अक्सर लोग सुनते आते हैं कि कुत्ते ने काट लिया है और उसकी वैक्सीन नहीं मिल रही, तो मेरे दोस्तों, आपने इस नुस्खे को इस्तेमाल करना है। अब रही बात कि आपने इसको इस्तेमाल कैसे करना है, इसका फ़ायदा कैसे होगा, तो मेरे दोस्तों, आप फिर आगे सुन लें। मैं हूँ हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी, यशफीन तैयबा दवाखाना, मेन मुल्तान रोड, सुंदर अड्डा, मुल्तान रोड, लाहौर। तो मेरे दोस्तों, बेऔलाद अफराद की अजीम इलाज का। मेरे दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने मरीज़ को ये गोली खिलानी कैसे है। जितनी भी तकलीफ़ है मरीज़ को, अगर उसको बोला पिन के असरात शुरू हो चुके हैं, आपको वैक्सीन नहीं मिल रही, तो आपने बेर बूटी की गोली जो आपने गुड़ के अंदर बनाई है, आपने ताज़ा पानी से, अगर हो सके नीम गर्म पानी से आप मरीज़ को पिला दें। गोली खिलाकर ऊपर से नीम गर्म पानी पिला दें। थोड़ी देर बाद मरीज़ जो है उसको मोशन लग जाएंगे, उसका पेट ख़राब हो जाएगा। तो मेरे दोस्तों, जब उसका पेट ख़राब हो जाए तो होने देना है। अगर वो रुक जाए मोशन या उसका पेट ज़्यादा ख़राब ना हो तो एक गोली और खिला देनी है। तो मेरे दोस्तों, यूँ ही उसके मोशन लगें, पेट ख़राब हो जाए, तो आपने कोई ऐसी उसको दवा नहीं खिलानी जिससे उसके मोशन रुक जाएं। वो आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद रुक जाएंगे। तो मेरे दोस्तों, ख़वातीन हज़रात, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो आपने इसको लाइक ज़रूर करना है, शेयर करना है, दोस्तों को बताना है। मेरे भाइयों, जब वो मरीज़ उसके मोशन रुक जाएं, उस मोशन में उसका जितना भी बोले कुत्ते काट, जो जहरीला कुत्ता है, डॉग जिसे कहते हैं, अगर उसका जितना भी जहर है, इंशाअल्लाह ताला वो पखाने के ज़रिए, मोशन के ज़रिए उसका सारा जहर निकल जाएगा। तो मेरे दोस्तों, आपका मरीज़ इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फिर मेरी आपसे गुजारिश है कि जो ही आपको
वैक्सीन मुयस्सर हो। आपको 2 घंटे 4 घंटे बाद जब भी आपको मुयस्सर हो तो आप हॉस्पिटल में जाएं, अपने मरीज़ को वैक्सीन के इंजेक्शन वगैरह जो भी वैक्सीन मिलती है हॉस्पिटलों में वो उसको ज़रूर इस्तेमाल करवाएं, ताकि आपके जहन के अंदर जो भी शक्लें या इश्काल नज़र आ रही हैं वो ख़त्म हो सके। तो मेरे दोस्तों, अगर उसके अंदर कोई थोड़ी बहुत बौले कुत्ते की, हल्के कुत्ते के कांटे के असरात अगर रह गए तो वैक्सीन से इंशाल्लाह बाद में ठीक हो जाएंगे, लेकिन एमरजेंसी की सूरत में आपने ये काम करना है। तो मेरे दोस्तों, हमने बारहा सुना है, अखबारों में सुना है, टेलीविज़न में सुना है, सिंध के इलाके में जंगलात में लोगों को पागल कुत्तों ने काट लिया और वो बच्चे जवान मर रहे हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, ये नुस्खा बहुत ही कमाल का नुस्खा है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरा नुस्खा बहुत पसंद आया होगा। आपने सिर्फ बेरबूटी सस्ती मिल जाएगी, इतनी ज़्यादा भी आपने नहीं ख़रीदनी, 2-3 दाने आप ख़रीद लें, आपको बहुत ही 10 से 20 रुपए की मिल जाएंगे। 2-3 दाने, इससे ज़्यादा मिल जाएंगे तो आपने 10 रुपए का गुड़ मिल जाएगा, तो आपका मरीज़ जो है इंशाल्लाह वो बच जाएगा। तो मेरे दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो बहुत पसंद आई है, तो अपने दोस्तों को बताइएगा, फॉरवर्ड की